अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपको ऐसा खूबसूरत और दिलकश मंज़र दिखाने जा रहे हैं कि आप देखते ही रह जाएंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। ये देखें, इस वक्त बहुत आंधी चल रही है, तूफ़ान है, बारिश का माहौल भी बना हुआ है ऊपर। ये देखिए, इस वक्त बहुत सख्त आंधी है। ये देखें, जैसा कि आपने देखा होगा, आंधी चल रही है, तूफ़ान है, बारिश का मौसम बना हुआ है। इसलिए आपको एक गाना सुनाने जा रहा हूँ कि मौसम है खुशगवार, ही का तेरी खुशियाँ भरी बहार, ही का तेरी कमी है। आपने देखा होगा, मौसम बहुत हसीन है और दिलकश है। ये देखो, कितनी चाहत है दिल में तू जाने ना, कैसे दिल को समझाए दिल माने ना, बातों को तेरी। ये देखें, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस वक्त आंधी चल रही है, बहुत ज़्यादा तूफान है टिप्पी केसरानी में। ये देखो, दिन में दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और इस वक्त अल्लाह पाक की रहमत नसीब हो जाती है हमें। ये देखिए माहौल, तो मेरे दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आपका शुक्रिया। उम्मीद है आपको ये मज़ा वीडियो, मतलब खुशगवार वीडियो पसंद आई होगी। ये देखो, अभी बारिश हो रही है, अभी बारिश